कभी कभी चुप रहना बेवकूफी नहीं, रणनीति होती है। सबसे तेज दिमाग वही होते हैं जो अपनी अकल को जाहिर नहीं करते। जब आप ज्यादा नहीं बोलते, लोग समझ लेते हैं कि आप साधारण हैं, और यहीं से उनका असली चेहरा सामने आता है। वे बिना सोचे बोलते हैं, अपनी चालें खुद खोल देते हैं और आपको हल्के में लेने लगते हैं। आप मुस्कुराते रहते हैं, सिर्फ देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं। आप बहस नहीं जीतते क्योंकि आपको जीत दिखानी नहीं होती। आप इंतजार करते हैं क्योंकि जो आदमी खुद को कमजोर दिखाना जानता है वही सबसे ज्यादा खतरनाक होता है। याद रखो, शोर मचाने वाले लोग लड़ते हैं और चुप रहने वाले तैयारी करते हैं। और जब समय आता है तो आप कुछ कहते नहीं, बस खड़े होते हैं, क्योंकि असली ताकत घोषणा नहीं करती, वो असर छोड़ती है। लोग तब समझते हैं जिसे उन्होंने कम आंका था वही खेल का सबसे बड़ा खिलाड़ी था। याद रखो, चुप्पी कमजोरी नहीं, ये आपकी सबसे खतरनाक हथियार है।